तो दोस्तों ये जो है वो आपके सामने फिर से आज एक वीडियो जो लेके आने जा रहा हूँ। इसके अंदर जो है वो एक्सेस, वो सामने गाड़ी दिख रही होगी आपको, तो ये सुजुकी एक्सेस है 125। उसका इंजन जो है वो आज हमें खोलने की नौबत क्यों आई है, किस लिए हमने उसका इंजन खोला है, उस चीज के बारे में आपको बताना है मुझे। वेलकम टू द चैनल दोस्तों। आज जो है वो आकर फिर से आपके सामने एक नया वीडियो लेके आने जा रहा है और इस वीडियो का कंटेंट है हमें इंजन ऑयल टाइम टू टाइम रिप्लेस करना, उसका ऑयल लेवल क्यों चेक करते रहना और उसका क्या हार्मफुल इफेक्ट हो सकता है हमारे इंजन पे। तो वो चीज़ जो है वो अभी हम लोग देखने के लिए आए हैं यहाँ पे। तो चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और प्लीज़ प्रेस द बेल आइकॉन फ्यूचर अपडेट्स, फ्यूचर नोटिफिकेशंस के लिए। ये ब्लॉक चेम्बर है, ये इसका पिस्टन है, ये कनेक्टिंग रॉड है, ये ऑयल चेम्बर है, ये इसका जो है वो कॉइल है, टाइमिंग चैन है, टाइपेड है। तो ये सारी चीज़ें तो ठीक है गाड़ी के जो है बेसिक पार्ट्स है, बट इंजन ऑयल जो है वो लो लेवल मेंटेन होने की वजह से आपको क्या प्रॉब्लम आती है। तो फर्स्ट ये जो है वो ब्लॉक चेम्बर जो आपका उसमें आती है, ये कनेक्टिंग रॉड पे आती है और ये जो है वो पिस्टन है तो पिस्टन पे आती है। तो इन दिस वीडियो में आपको वही शो करने वाला हूँ कि लो इंजन ऑयल होने की वजह से गाड़ी के अंदर इन तीनों चीज़ों पे कैसे इफेक्ट्स हमें देखने के लिए मिलते हैं, क्या उनको नुकसान पहुंचती है। तो दोस्तों ये वो इंजन है हमारे सामने और इस इंजन का जो है वो कुछ इशू नहीं था अगर प्रॉपर ऑयल अगर मेंटेन किया जाता था इंजन ऑयल तो। और ये की एक्सेस 125 का इंजन है, तो यहाँ पे टेक्नीशियन ने जो है वो इसका ब्लॉक चेम्बर ब्लॉक चेम्बर निकाल दिया है और आप देख सकते हो कि किस तरीके से इसके अंदर जो है वो ब्लॉक चेम्बर पे पिस्टन के घिसने की मार्किंग्स आ चुकी है। बात करेंगे इसकी दूसरी चीज की, इसको निकाल देते हैं। ओके, तो ये निकल गया है और क्रैंक, इसको क्या बोलते हैं? क्रैंक का चेंबर है। ओके, वो क्रैंक चेम्बर है, कनेक्टिंग रॉड गया है, कनेक्टिंग रॉड क्रैंक का, तो वो हमने निकाल दिया है। और ये जो है वो कनेक्टिंग रॉड है और कनेक्टिंग रॉड का जो है वो सिम्टम दोस्तों कुछ ऐसा होना चाहिए कि ये जो है वो थोड़ा बहुत देखिए आगे पीछे हो रहा है, तो ये आगे पीछे नहीं होना चाहिए। आपको नजदीक से दिखाता हूँ, ये जस्ट सिंपल इस तरीके से मूवमेंट होना चाहिए इसका, बट ये जो है वो लेफ्ट राइट मूव हो रहा है एंड अप एंड डाउन मूव इट्स ओके, वो कॉमन है, बट लेफ्ट राइट ये मूव नहीं होना चाहिए। अब बात करेंगे इसकी दूसरी चीज की दोस्तों, तो दूसरी जो है वो आप देख सकते हो इसका जो पिस्टन है इस पे किस तरीके की ये मार्किंग्स आ चुकी है बिकॉज ऑफ लो इंजन ऑयल। तो अगर जिसकी भी है ये गाड़ी, उसने अगर इंजन ऑयल लेवल प्रॉपर मेंटेन रखा होता था तो उसको ये गाड़ी पे ये प्रॉब्लम्स, इंजन पे ये हार्म, ये लॉस उसको नहीं उठाना पड़ता था दोस्तों। तो इसलिए जो है वो हमारी गाड़ी का जो है वो प्रॉपर इंजन ऑयल हमें मेंटेन रखना चाहिए। तो ये जो है वो हमने निकाल लिया है और ये जो है वो अजित भाई इसको पकड़ के बैठे हैं। तो इसके अंदर आप ये देख रहे होंगे कि किस तरीके से जो है वो अजित, जस्ट थोड़ा सा ऊपर उठाओ इसको, तो ये आप देख रहे होंगे कि लो इंजन ऑयल होने के वजह से इंजन पे ये किस तरीके का काला पड़ गया है पूरा इंजन। इसको थोड़ा सा हम जो है वो नीचे लेते हैं और आपको दिखाता हूँ। दूसरी चीज जो है वो पिस्टन के ऊपर आई है, ये मार्किंग्स आप देख रहे होंगे, और मार्किंग्स ही नहीं है, ये एक्चुअल में जो है वो पिस्टन के ऊपर स्क्रैचेस आए हैं, डीप स्क्रैचेस हम इसको बोल सकते हैं। काफी डीप स्क्रैचेस है ये, जो कि काफी नुकसानदायक है इंजन के लिए, पिस्टन के लिए। फिर बात करेंगे हम इसके कनेक्टिंग रॉड की, तो कनेक्टिंग रॉड जो है वो आप ध्यान से देखिए, ये जो लेफ्ट राइट मूव हो रहा है दोस्तों, ये लेफ्ट राइट मूव नहीं होना चाहिए, ये जो है वो जस्ट अप एंड डाउन मूव होना चाहिए, लेफ्ट एंड राइट ये मूव नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से जो है वो हमें गाड़ी का जो है वो इंजन ऑयल लेवल मेंटेन रखना चाहिए। और इंजन ऑयल लेवल मेंटेन नहीं होने की वजह से जो चीज़ गाड़ी को सबसे ज़्यादा हर्ट करती है वो है उसका ब्लॉक चेम्बर, उसका कनेक्टिंग रॉड और पिस्टन। तो ये तीनों चीज़ें खराब हो जाती है दोस्तों, और ये तीनों चीज़ें अगर खराब या इन तीनों चीज़ों में कोई भी प्रॉब्लम आई तो आपकी गाड़ी जो है वो ना तो आपको अच्छा एवरेज देगी, ना अच्छा पिकअप देगी, ना आप गाड़ी पे ज़्यादा भरोसा कर सकते हो कि मैं इसको कहीं दूर लेके जा सकता हूँ। तो दोस्तों इसलिए इंजन ऑयल मेंटेन रखना ज़रूरी है। और इंजन ऑयल हमेशा जो है वो कंपनी रिकमेंडेड जो ग्रेड है आपको इंजन ऑयल सजेस्ट करती है, उसी ग्रेड का इंजन ऑयल यूज़ कीजिए आप। और
इंजन ऑयल के लिए जो है मैं आपको बोलूँगा कि अगर आपका रनिंग जो है वो ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल है, इन सिटी राइड है, ज़्यादा दूर आप कंटिन्यू नहीं चलाते हो गाड़ी, कंटिन्यू इंजन की रनिंग कम है, तो आप जो है वो सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल यूज़ कर सकते हो। बट अगर आपकी रनिंग बहुत ज़्यादा है, आप लॉन्ग टूर्स पे जाते हो, एक बार आपने गाड़ी का इंजन स्टार्ट किया तो आधे 1-2 घंटे तक कंटिन्यू, 3 घंटे तक कंटिन्यू अगर आपको गाड़ी चलाना है, इतने लॉन्ग राइड्स, इतने ज़्यादा आवर्स के लिए, तो मैं रिकमेंड करूँगा आपको कि आप जो है वो 100% सिंथेटिक इंजन ऑयल यूज़ कीजिए। उसकी जो है वो ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा होती है। एक्चुअल में इंजन ऑयल की विस्कोसिटी का भी जो है मैं आपको एक वीडियो देने वाला हूं, और उस विस्कोसिटी के वीडियो के लिए जो है वो अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए कि आपको इंजन ऑयल आइडेंटिफाई कैसे करना है। तो दोस्तों, ये था जो है वो हमारा इंजन ऑयल लेवल मेंटेन नहीं रखने के वजह से गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम आती है। सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम होती है वो मैंने आपको दिखाई है। तो जस्ट आप अपने इंजन ऑयल को जो है वो प्रॉपर फिल करके रखिए। अगर आपको लग रहा है कि आपका इंजन ऑयल कम है तो आप उसका प्रॉपर टॉपअप करके रखिए। आप बीच बीच में अपने इंजन ऑयल को चेक करते रहिए कि इंजन ऑयल जो है वो प्रॉपर येलोइश या थोड़ा ऑरेंजिश टाइप का रहता है, वो उसके अंदर है या नहीं है। अगर आपका इंजन पूरा मड के जैसा ब्लैक हो चुका है तो उसको इमीडिएट रिप्लेस कीजिए। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं आपके लिए फ्यूचर में भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आते रहूँगा जो गाड़ी से रिलेटेड रहेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों। नेक्स्ट व्लॉग में फिर से मिलते हैं।